ਅਸੀਂ ਭਾਈ ਭੂਮੀਆਂ ਜੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨੇ। ਚਲੋ ਆਮ ਤੌਰ ਉੱਤੇ ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਭੂਮੀਆਂ ਚੋਰ ਕਹਿ ਕੇ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਦੇ ਆ। ਨਹੀਂ ਭਾਈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਛੂਹ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਵਾਂ ਨਾਲ ਨਾ ਵਰਤੋ ਚੋਰ ਲਫ਼ਜ਼। ਭੂਮੀਆਂ ਚੋਰ ਨਹੀਂ, ਭਾਈ ਭੂਮੀਆਂ ਹੈ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਪਾਣੀ ਛਕਾਉਣ ਲਈ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਪੁੱਛ ਲਿਆ, ਤੇਰੀ ਕਿਰਤ ਕੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਕੰਮ ਕੀ ਕਰਨਾ? ਉਹਨੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਕਿਹਾ, ਸੱਚ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਚੋਰੀ ਕਰ ਰਹਾ ਹਾਂ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਨਹੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਛੱਡ ਦੇ ਚੋਰੀ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ, ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਂ ਚੋਰੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਸਕਦਾ, ਮੇਰਾ ਸੁਭਾਅ ਮੇਰੀ ਆਦਤ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਚਲੋ ਤੂੰ ਚੋਰੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਸਕਦਾ, ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਮੰਨ ਲੈ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ, ਦੱਸੋ ਚੋਰੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਚੋਰੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੇ ਗਰੀਬ ਮਾਰ ਨਾ ਕਰੀ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਾਂ ਦਾ ਅਸਲੀ ਸਾਖੀ ਕਿਵੇਂ ਗੁਰੂ ਅੰਦਰ ਸੱਚ ਵਸਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਦੂਜਾ ਸੱਚ ਬੋਲਣਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਤ। ਤੀਜੀ ਗੱਲ ਕਹੀ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਲੂਣ ਖਾ ਕੇ ਹਰਾਮ ਨਾ ਕਰੇ। ਕਹਿੰਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹ ਵੀ ਸੱਤ। ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਚੋਰੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਸਕਦਾ। ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪਤਾ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਚੇਂਜ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਇਹਦਾ ਸੁਭਾਅ ਬਣਿਆ। ਇਹ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਸਿੱਧਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਘਰ ਗਿਆ ਜੀ। ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਮਹੱਲ 'ਚ, ਉਹਨੇ ਕੱਪੜੇ ਬੜੇ ਅਮੀਰਾਂ ਵਾਲੇ ਪਾਏ। ਹੁਣ ਮਹੱਲ ਦੇ ਅੱਗੇ ਖਲੋਤੇ ਹੋਏ ਸੰਤਰੀ ਨੇ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਕੌਣ? ਉਹਨੂੰ ਇੱਕੋ ਦਮ ਬਚਨ ਚੇਤੇ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਚੋਰ। ਉਹਨੇ ਇੰਨੇ ਕੁ ਦਬਕੇ ਨਾਲ ਇੰਨੇ ਕੁ ਪ੍ਰਭਾਵਸ਼ਾਲੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਵਰਤੇ, ਮੈਂ ਚੋਰ, ਤੇ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਉਹ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਡਰ ਗਿਆ ਕਿਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਚੋਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਚੋਰ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਦੀ ਚੋਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਉਹਨੇ ਸੱਚ ਬੋਲਿਆ। ਉਹ ਡਰਦੇ ਹੋਏ ਨੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿੱਤਾ, ਅੰਦਰ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਉਹਨੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਜੋ ਗਹਿਣੇ ਸਨ, ਜੋ ਉੱਥੇ ਸਾਜ਼ੋ ਸਮਾਨ ਕੀਮਤੀ ਖਜ਼ਾਨਾ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਸਾਰਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਗੱਠੜੀ ਬੰਨ ਲਈ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਚਨਚੇਤ ਨਿਕਲਣ ਲੱਗਾ, ਭੁੱਖ ਲੱਗ ਗਈ। ਉਹਨੇ ਕਟੋਰੀ 'ਚ ਹੱਥ ਮਾਰਿਆ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਡਲੀ ਮਿਲੀ, ਮੂੰਹ 'ਚ ਪਾਈ, ਸ਼ਾਇਦ ਮਿੱਠਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਲੂਣ ਸੀ। ਇੱਕੋ ਦਮ ਚੇਤੇ ਆਇਆ ਕਿ ਲੂਣ ਖਾ ਕੇ ਹਰਾਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਲੂਣ ਖਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਉਹਨੇ ਬੱਝੀ ਹੋਈ ਉਹ ਗੱਟ ਸਾਰੀ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ, ਸੋਨੇ ਦੀ ਹੀਰੇ ਮੋਤੀ ਜੋ ਵੀ ਸਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਘਰ ਦਾ ਮੈਂ ਲੂਣ ਖਾ ਲਿਆ। ਵਾਪਿਸ ਆਇਆ। ਹੁਣ ਰਾਜੇ ਨੂੰ ਸਵੇਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਇਸ ਘਰ 'ਚ ਚੋਰੀ ਹੋਈ, ਚੋਰ ਆਇਆ, ਪਰ ਸਮਾਨ ਬੰਨ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਉਸ ਵਕਤ ਉਹਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਪਹਿਰੇਦਾਰਾਂ, ਕਿਹਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਇਆ ਸੀ, ਕਿਹਾ ਤੇ ਉਹਨੇ ਚੋਰੀ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਸਮਝਿਆ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਕਾਰਨ ਕੀ, ਮੇਰੇ ਘਰ 'ਚ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਬੰਨ ਵੀ ਲਿਆ, ਲੈ ਕੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਗਿਆ? ਉਹਨੇ ਸ਼ੱਕ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਨਾਲ ਗਰੀਬ ਪਕੜਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ, ਕੁੱਟਮਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ। ਭੂਮੀਏ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਇਹ ਗੱਲ ਆ ਗਈ, ਮਨਾ ਇਹ ਗਰੀਬ ਤੇਰੇ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਮਾਰ ਖਾਂਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਚੋਰੀ ਤਾਂ ਤੂੰ ਕਰਨ ਗਿਆ, ਇਹ ਤਾਂ ਵਿਚਾਰੇ ਗਏ ਨੀ। ਬਾਬੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਗਰੀਬ ਮਾਰ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਰਾਜੇ ਕੋਲ ਗਿਆ, ਪ੍ਰਤਿਸ਼ਠਿਤ ਵਿਅਕਤੀ ਸੀ ਭਾਈ ਭੂਮੀਆਂ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਚੋਰੀ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਭਾਈ ਭੂਮੀਏ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚੋਰੀ ਵਾਲੀ ਆਦਤ ਸਦਾ ਲਈ ਚਲੀ ਗਈ, ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਜੁੜ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਸਾਖੀ ਨੂੰ, ਕੇਵਲ ਕਾਂਦਸ ਲਈ ਝੂਠੀ ਕਹਾਣੀ ਸਮਤ ਸਮਝਿਓ, ਜਿਸ ਅੰਦਰ ਉਹ ਸੱਚ ਦੀ ਚਿਣਕ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਮਹਾਰਾਜ ਚਿਣਗ ਲਾ ਗਿਆ, ਉਹਦੀ ਆਦਤ ਨੂੰ ਬਦਲਣਾ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਪਾਪ ਕੱਟੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਇੱਥੇ ਸੱਚ ਇਹ ਵੇ, ਉਸ ਪਰਮ ਅਸਲੇ ਦੀ, ਉਸ ਸੱਚ ਦੀ ਸਮਝ ਤਾਂ ਪਏਗੀ ਜੇ ਪਿਆਰਿਓ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਸੱਚ ਹੋਵੇਗਾ। ਜੇ ਹਿਰਦੇ 'ਚ ਉਹ ਸੱਚ ਹੋਵੇਗਾ, ਅੱਗੇ ਸਵਾਲ ਉੱਠਣਾ ਹੈ ਉਹ ਸੱਚ ਹਿਰਦੇ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਆਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਇਕੱਲਾ ਕਹਿਣ ਮਾਤਰ ਨਹੀਂ। ਸੱਚ ਤਾਂ ਵਰ ਜਾਣੀ ਹੈ ਜਾਂ ਹਿਰਦੇ ਸੱਚਾ ਹੋਏ, ਕੂੜ ਕੀ ਮਲ ਉਤਰੇ, ਝੂਠ ਦੀ ਮੈਲ ਉਤਰ ਜਾਂਦੀ ਏ, ਤਨ ਕਰੇ ਖੱਛਾ ਤੋਏ, ਉਹਦਾ ਪੂਰਾ ਤਨ ਅੱਛਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਅੱਛਾ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਗਿਆ? ਉਹਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਿੰਨਾ ਅੰਦਰ ਸੱਚ ਵਰਤੈ ਕੂੜ ਨਾ ਪਾਵੇ। ਜਦੋਂ ਅੰਦਰ ਸੱਚ ਆ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਝੂਠ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ। ਅਗਲਾ ਬਚਨ, ਸੱਚ ਤਾਂ ਪਰ ਜਾਣੀਐ ਜਾ ਸੱਚ ਧਰੇ ਪਿਆਰ। ਇਹ ਹੈ ਅੱਗੇ ਜੁਗਤ, ਸੱਚ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਜੁੜਿਆ ਜਾਏ। ਉਸ ਪਰਮ ਅਸਲੇ ਤੱਤ ਦੀ, ਸੱਚ ਦੀ ਤਾਂ ਸਮਝ ਪਏਗੀ ਜੇ ਤੂੰ ਸੱਚ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰੇਗਾ, ਉਹ ਸੱਚ ਨੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇਗਾ, ਉਹ ਸੱਚ ਨੂੰ ਪਿਆਰ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਪਿਆਰ।
जे ओनू प्रेम करे ता क्योंकि अगली तुक नाल जोड़ांगे ता अर्थ बनगे ओ प्यार किवें महाराज कहिंदे ने नाओ सुन मन रहसी है ता पाए मोख द्वार जिवें किसे नू आपां प्यार करिए उस दिन कन्ना विच ओदी ओदे नाम दी आवाज पए साडा अंदर खिड़ जांदा है। महाराज कहिंदे ने जिवें प्यारे दी कोई चीज मिले उस चीज नू देख के अंदर खिड़ जांदा है। इसे तरह जेड़ा सच नू प्यार करदा है उह सच्चे परमात्मा दे नाम नू सुन के पूर्ण खिड़ा विच आ जांदा है। उह नाम नू सुन के आनंद विच रहसी उहदे अंदर खेड़ा आ जांदा आनंद आ जांदा है। सच ता पर जानी है जा सच तरे प्यार नाओ सुन मन रहसी है ता पाए मुख द्वार ओ नाम सुन दे उदा अंदर खेड़े चा जांदा है। जिवें देखो ओ सच नू प्यार करन वाला कदी रह नहीं सकता। जिवें गुरदेव दी बाणी च अमृत बोल ने आखा जीवा विसरे मर जाऊं ए एक सच नू प्यार है। ज्यो मछली बिन पानी है क्यों जीवन पावे बूंद बिखोना चात्री को क्यों कर तृप्तावे नाद कुरंक विद्या सनमुख उठतावे भवर लोभी कुसम बास का मिल आप बंधावे तू संत जना हर प्रीत है आ है प्यार। फिर बेनती सुनो जिवें मच्छी पानी तो बिना तड़फदी है सच नू प्यार करन वाला सच एवे इसे तरह बाणी तो बिना तड़फदा है। जिवें घंडे हेड़े दी आवाज सुन के मिर्ग मौत दी परवाह नहीं करदा उस पासे दौड़िया जांदा है जिहड़ा सच नू प्यार करदा है उहदी सरोता मानो उस मिर्ग दी तरह बन जांदी है। ज्यों मछली बिन पानी है क्यों जीवन पावे बूंद विखोना चात्रिक को क्यों कर तृप्तावे जिवें बूंद उहनू चात्रिक प्यास करदा है प्यार करदा इह सारे प्यार ने जिहड़ा प्रभु नूं प्यार करदा है। इह उदाहरण दित्ती है सिर्फ कि ज्यों मछली बिन पानी है क्यों जीवन पावे बूंद विखोना चात्रिक को क्यों कर तृप्तावे किवें सवंती बूंद तो बिना चात्रिक रह सकेगा। महाराज कहिंदे ने नाद कुरंक है वेद्या उस आवाज ने उस नाद ने हर नू विन लिया अपने वल खिंच लिया सनमुख उठतावे भवर लोभी कुसम बासका एक प्यार करन वाला भवरा उह सच्चे वे वार वार उस फुल ते जांदा है। भवर लोभी कुसम बासका मिल आप बंधावे त्यों संत जना हर प्रीत है देख दर्श आगावे। इसे तरह जिहड़ा सच नू प्यार करदा लफ़ज़ी नहीं जिहड़ा सच नू प्यार करदा है उह परमात्मा दा नाम सुन के खिड़ जांदा है। जिवें सतगुरु ने बाणी च कहा कि सोए सुनंदड़ी मेरा तन मन मोहला नाओ सुन मन रहसी है तेरा नाम सुनिया मेरे महबूब मेरे अंदर खेड़ा आ गया तेरा नाम सुन के मेरे अंदर खुशी हो गई तेरा नाम सुन के मेरे अंदर प्रसन्नता हुई सोए सुनंदड़ी मेरा तन मन मौला नाम जपंदड़ी लाली पंथ जलंदड़ी मेरा अंदर ठंडा गुरदर्शन देख निखाली। इन्हें यूं कह सकने हैं कि रब दा नाम सुन के रोम रोम विच खेड़ा आ जाए। जिवे साहब ने कहा नानक भगता सदा विगास सुनिया दुख पाप का नास। चलो फिर इन्हू भी समझने लई कि सच ता पर जानिए जा सच धरे प्यार नौ सुन मन रहसीए ता पाए मुख द्वार। सच नू प्यार करे उहदा नाम सुनिया कन्ना च वाहिगुरु शब्द पिया खिड़ गया अल्लाह शब्द पिया अंदर खुशी च चूम उठिया आराम शब्द पिया उहदे कन्ना च प्रभु लई उहदे एक एक रोम च खेड़ा आ गया। चलो इत्थे मैं उदाहरण दे दिंदा प्यारे दी हर चीज प्यारी लगदी फिर प्यारे दा नाम सुन के खेड़ा हुंदा है। भाई साहब भाई गुरदास साहब उहनां दी रचना विच जप जदों आपां पढ़ने हां उहनां ने कुछ प्रमाण दित्ते ने जदों भाई साहब दी रचना नूं पढ़ीए उहदे विचों समझ पैंदी है कि उह प्यारे दी हर चीज नूं किवें प्यार करदे ने। भाई साहब ने एक उदाहरण दित्ती उहनां दी रचना च है कि मजनू इह समझण लईए इहनूं किते इश्क मजाजी नाल जोड़ के ना कोई समझे ये केड़े अर्थ कर लग पे किवें प्यारे ने नू प्यार कीता जांदा है। किन्ने ने लैला ते मजनू दा आपस विच प्रचलित है प्यार। एक दिन की होया कि लैला दे घर दे विचों कुत्ता निकलिया भाई साहब ने शब्द वरते ने
मजनू उस कुत्ते दे पिछे दौड़िया। लोका देखिया भी इंसान कुत्ते दे पिछे दौड़ रहा नू मारना चाहुंदा है, पर वह कुत्ते दे नेड़े जाके उहदे पैरी पै गया, उहदे पैरां च डिगे। लोकां कहा वह कैस, वह मूर्खा इंसान हो के कुत्ते दे पिछे भज के कुत्ते दे पैरी पै, तैनूं हो की गया। उस वक्त मजनू की गल सुन वाली है, कहिंदा असल च महबूब नू देखिया बहुत दिन हो गए ने, अज कुत्ता उस दे घरों निकलिया है, एक कुत्ता मेरे महबूब नू देख के आया है, एदियां अखां विचों मैं महबूब की शकल देखनी चाहना, इस दी पैरी मैं तां पैना पिया क्योंकि इस कुत्ते ने मेरे प्यारे दे घरों प्यारे नू देखिया। भाई साहब कहिंदे गुरु के सिखो लैली दी दरगाह दा कुत्ता मजनू देख लगवाना, कुत्ते दी पैरी पवे खेड़े रस्से लोक बिड़ान। लोक हसदे ने क्योंकि उहदे महबूब नू देख के आया। बेनती है कि सच धरे प्यार जिहड़ा सिमरन नू प्यार करदा है वह तो कहिंदा है इक घड़ी ना मिलते ता कलयुग होता, मेरे मालक तेरे तो बिना मैं रह नहीं सकता। जिवें मैं बेनती कीती ओहा प्रेम प्री कनक मानक गज मोतियां लालन नह नहा नखी, प्यार करन वाले नू हीरे मोती दे के कहो कि तेरा आ कुछ लै लै तू प्यार छड़ दे। नहीं, गुरु नानक साहब कहिंदे ने ओह परम सच नू जिहड़ा प्यार करदा है दिल तो प्यार करदा है सच तां पर जानिए जां सच धरे प्यार, जिन्हों बाबा जी ने कहा साच कहूं सुन ले सब, सुन ले वो सब है जिन प्रेम की तिन की प्रापायो, जिन्हों बाबा जी ने कहा मन रे क्यों छूटा है बिन प्यार, उन्हों जड़ा प्यार करदा सच तां पर जानिए जां सच धरे प्यार, नाओ सुन मन रहसिए। ज्यों ज्यों उहदा नाम सुनदा उहदे अंदर नू आनंद आउंदा है, खेड़ा आउंदा है। ते साहिब कहिंदे ने फिर ता पाए मोख द्वार, इहो जिहा प्यार करन वाला सज्जन एक दिन मुक्ति दे दरवाजे ते अपड़ जांदा है, ओ मोक्ष पद नू प्राप्त कर लैंदा है। अगला बचन, सच तां पर जाणीए जां जुगत जाणै जीओ। फिर बेनती, सच तां पर जाणीए दे अर्थ मैं सिद्धे कर रहा, उस परम सच नू तां जाणिया जाएगा जे जीवन जीण दी जुगत बंदे नू आ जाएगी। सच तां पर जाणीए जां जुगत जाणै जीओ। कई सज्जणा ने इत्थे जुगत दा अर्थ जुड़ना भी करिया है कि वह परम सच तां समझ पाएगा जदों इंसान नू सच एवे कि अपने जीओ नू उस सच नाल जोड़न दी जाच आ जाए। पर ज्यादातर अर्थ यही विद्वाना ने किते, उस परम सत नू तां जाणिया जाएगा जे इंसान नू अपनी जिंदगी अंदर जीवन जीण दी जुगत आ जाए। हुणे बड़े कमाल दा बोल है जी कि जीवन जीण दी जुगत किवें आवे, सच तां पर जाणीए जां जुगत जाणै जीओ। जुगत दा अर्थ जिंदगी जीण दा ढंग, जीवन जीण दा चज, जिन्हू ए आ जाए। महाराज कहिंदे नू पता किवें, धरत काया साध कै विच दे करता बीओ। इहदे अर्थ, धरत दा अर्थ जमीन, काया दा अर्थ जाणिया बॉडी साडा शरीर, साध कै उहनू चंगी तरह साध के उहदे विच करते दा बीज देवे। धरत काया साध कै विच दे करता बीओ, यह है जीवन दी जुगत, जीवन जीण दा ढंग। अगे मैं बेनती करांगा वह केड़ी केड़ी जुगत दसी, यह जुगत तां केवल गुरु देगा। धरत काया साधक है, जिवें एक किसान एक जिमीदार खेतों में बीज पाना चाहता है, खेत में तुसीं दसो बीज बड़ा कीमती है कि जिमीदार उस तरह खेत में जाके उस बीज नूं सट देवेगा, कि जिमीदार उस तरह उस खेत में जाके कीमती बीज नूं सटेगा। जदों भी किसान बीज बीजदा है पहला वह खेत नूं वाहुंदा है, उहनूं चंगी तरह उहदे च जिहड़ा घास फूस जां पत्थे पत्थर कंक्रीट कुछ पिया होवे उहनूं चुणदा है, चंगी तरह उस खेत नूं बनाउण तों बाद फिर उहदे विच बीज बीजदा है। मान लो असीं कणक बीजने आ, पंजाब दे वसनीक मैनूं पता है इसे तरह छट्टा नहीं देंदे कणक दा, उह की करदे ने पहला खेत वाहुंदे ने, उहदे विच घास फूस जिहड़ा उहनूं बाहर कढदे ने, चंगी तरह वाहण तो दो तीन सियां लाण तो बाद
फिर ओदे च पानी छड़ दे आ। पानी छड़न तो बाद एक शब्द है वत्तर, जमीन वत्त ते आउंदी दुबारा वांदे आ। दो तीन चार वारी वाह के जो चंगी तरह खेत बन जांदा है फिर ओदे विच जा कणक दा केरा करदे ने जा छट्टा दे के बीज देंदे आ। इसे तरह सी चावलां दी फसल जिनू झोना जीरी जां मुंजी शब्द भी कुछ इलाकों च वरत्या जांदा, धान शब्द वरत्या जांदा। साढ़े पंजाब विच खास करके हिंदुस्तान विच कह लो कि इहदे विच झोना इस तरह ते नहीं लांदे। हालांकि इस दुनिया च कुछ ऐसियां भी खोजां ने बाहरले मुल्कां च झोने का छट्टा दिता जांदा, पर साढ़े विच झोने की पनीरी बीजी जांदी। वह पनीरी भी उस खेत च बीजदे आ जिहड़ा खेत बहुत उपजाऊ होवे। हुण पानी छड के झोना थोड़ा लगदा, वह पहला जमीन नूं वाह के उहदे च पानी लांदे आ। जदों वह पानी नाल भर जांदी फिर दुबारा वांदे आ। फिर कई लै के कसी लै के उहदे बन्ने छांगदे ने, उहदे बन्ने कढ़दे ने, वट्टां जिहड़ियां ने उह चंगी तरह लिपदे ने। जदों फिर वाह के दो दिन बाद फिर सुहागा फेर के वाह के फिर कहिंदे ने हुण खेत तैयार हो गया ते लाउण वाले लावे लै आओ उह झोना ला दे। मैं एक बेनती करांगा, बाहर दा खेत सवारन तो बिना बीज नहीं पाया जांदा। ओ गुरु के सिखो, गुरु एक जीवन जीन दी जुगत दिंदा है। जिवें जमीन नूं साध्या जाए उहदे विच बीज पाईए, फसल लाईए, बूटे लाईए ते ओ फल प्रफुल्लित बड़े हुंदे ने। जिहदी काया धरती साधी जाए उहदे विच नाम दा बीज बीज देवे, सच एवे उस विच बीजिया होया बीज संसार नूं वी बड़ा सुख दिंदा। ओ किवें? ओ साधन दा जिक्र महाराज जी ने बाणी विच वी कीता, जिवें असीं पढ़ने आ, मन खाली किरसानी करनी, श्रम पानी तन खेत, नाम बीज संतोख सुहागा, रख गरीबी वेस। वह भी तो एक बीज बीजा धरत काया विच, जिवें असीं पाठ करने आ, अमल कर धरती बीज शब्दों कर, सच की आब नित दे पानी, होए किरसान ईमान जमाए लै, भिशत दोजक मूड़े इब जाने। अमल कर धरती, उस अमल च जेडे साडे किरदार जिंदगी दा जेड़ा बाणी सानू दस दी, शब्द दा बीज पा, सच दी आड़ दा पानी ला, धरती साधी गई। अपने च औगणा नू बाहर कढ़, इहनू वी कह लईए, फिर जदों उस धरती च बीज बीजिया जांदा है। बेनती है, बाहर दी धरती च कणक झोना आ फसलां बीजने आ, जदों किसे दी काया धरती गुरु साध दिंदा है प्यारे, उहदे विच रब दे नाम दा बीज बीजा जांदा। उहनू कबीर साहिब ने वी कहा, कबीर ऐसा बीज बोए बारह मास बलंत, शीतल छाया गहर फल पंखी केल करंत। ओ धरती काया च जदों कोई नाम दा बीज बीजदा है, ओ प्यारे ओ आ बार बीजे कोई फसल दो चार महीने बाद वड्डी जांदी, छे महीने बाद लोग वड़ लैंदे आ, पर जदों किसे दी धरत काया विच नाम दा बीज बीजिया जांदा है ओ रहिंदी दुनिया तक, दुनिया नूं सुख दिंदा। ओ बीज मुकदा नहीं। हुण मन लो असीं उदाहरण लई गुरु नानक साहिब जी, उस उन्हां अंदर सच स्वरूप ने जिहड़ा उन्होंने बीज बीजिया की है सिखां तों मुगिया। जदों सच दा बीज पुंगरदा ओ बारह महीने उहदे ते कदी पत्त झड़ आउंदी ने। सच एवे उस रुख दे उपर कदी खजान खिजा नहीं आउंदी। कबीर ऐसा बीज बोए, ओ बीज कहि धरत काया साध के विच दे करता बीओ, नाम दा बीज करते दा बीज। ऐसा बीज बोए बारह मास फलंत, फिर बारह महीने वह रुख हरियावल च रहिंदा। महाराज कहिंदे उहदी छां बड़ी ठंडी रहिंदी, जिन्हें साधे अपने आप नूं उहदे कोल बैठिया ठंड पैंदी, शीतल छाया गहर फल, उहदे फल भी अत दे चंगे ने। पंखी केल करंत, जिवें छाया धारी रुख दे कोल पंछी आ के कलोलां करदे ने, जिहदे अंदर नाम दा बीज बीजिया गया उहदी संगत करन वाले जगियासू भी सुख दी।